हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बम केस। अगर आप भी यूज़ करते हैं Vivo Y31 5G फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी वॉल्यूम प्रॉब्लम है दोस्तों, साउंड प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। उसके लिए गाइस सबसे पहला काम है, आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पर देखने को मिलता है। जब आप अपनी सेटिंग्स में आ जाते हो, राइट साइड सबसे ऊपर सर्च बार है, जहाँ पे क्लिक करके आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। तो आपको ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है, लिखना है मोनो, MONO। मोनो लिख के सर्च करेंगे, मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिलेगा। मोनो ऑडियो पे आप क्लिक करिएगा। मोनो ऑडियो पे क्लिक करने के बाद ऑडियो बैलेंस जो है मोनो ऑडियो का, इसको ऑन कर दीजिएगा। पहले इसको ऑन करने के बाद कोई म्यूजिक आप अपने फ़ोन में चला के चेक कर लीजिए। जो ऑडियो बैलेंस है, इसको राइट साइड करने पे, लेफ्ट साइड करने पे या सेंटर में करने पे, कहाँ पे करने पे आपको बेटर साउंड मिल रहा है वहीं करके इसको छोड़ दीजिएगा। आपकी दोस्तों साउंड प्रॉब्लम इस तरीके से सॉल्व हो जाएगी। एक चीज़ और आपको करना है, फ़ोन के सेटिंग्स में बैक आना है और साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से इस फ़ोन के सेटिंग के ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पे। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे मिलेगा ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन। ऑडियो बूस्टर जब आपके फ़ोन में बंद रहता है तो ये 100% आपके फ़ोन में वॉल्यूम होता है, लेकिन ऑडियो बूस्टर को जब आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो डबल वॉल्यूम हो जाता है, 200% तक हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम को, यानी साउंड प्रॉब्लम को, इस तरीके से आप अपने फ़ोन में सॉल्व कर पाएंगे।